भाई भाई मैं नया आईफोन लाया हूँ, मेरा एक लूज मोशन लो ना। साले वो लूज मोशन नहीं स्लो मोशन होता है। और क्या कर रहे हो, गाड़ी धो रहे हो? नहीं नहीं, गाड़ी नहीं धो रहा हूँ, गाड़ी को पानी दे रहा हूँ ताकि शायद ये बड़ी होके बस बन जाए। अगर कोरोना पॉजिटिव लोगों की संख्या इसी प्रकार बढ़ती रही तो मुझे लगता है एक ऐसा दिन आएगा कि कोरोना नेगेटिव लोगों को ढूंढ ढूंढ कर क्वारंटाइन करना पड़ेगा। सुधर जाओ यार। भैया 20 के गोलगप्पे दो ना। ये लो मैडम। कितने हो गए भैया? एक बात पूछनी थी, आपके हाथ में इस वक्त जो बीमारी है वो कौन सी कंपनी की है? आप लोग भी कमेंट में बताओ कि आपके हाथ में कौन सी कंपनी की बीमारी है। अच्छा भाई जा रहा हूँ। चल ठीक है, ध्यान रखियो। हिलना मत, गाड़ी की चाबी देनी तो गोली मार दूंगा, मोबाइल देनी तो गोली मार दूंगा। एक काम कर, इंस्टा और टिकटॉक का पासवर्ड देनी तो गोली मार दूंगा। मार गोली मार। नो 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 नो। तू मुंह पे रुमाल बांध कर क्यों घूम रहा है? मेरे भी टिकटॉक पर 15 फैन है, मैं भी टिकटॉक स्टार है। भाई सेल्फी भाई थोड़ा सा 2 मिनट भाई, मैं फोन पे बात कर रहा हूँ। अरे यार सेल्फी निकाल। एक्सक्यूज मी, आप 2 मिनट पकड़ोगे? मेरे पास एक कॉल आ रहा है अर्जेंट। हाँ भाई 2 मिनट में आ रहा हूँ, दादाजी का सुसु लेके यार। अब भाई वो कर ही नहीं रहता यार, मैं क्या करूँ उसमें? भाई 2 मिनट में आ रहा हूँ, बस 2 मिनट में। क्या कर रहे हो आप? ये तुमने इतनी मेहनत से सुसु कर रही हो, क्या कर रहे हो आप? हेलो डार्लिंग, आंखों से आंखें चार करने तो रोको ना हमको चेक करने दो डार्लिंग। भाई ये तेरी गर्लफ्रेंड है? तू क्यों पूछ रहा है? पहले ये मेरी गर्लफ्रेंड थी, इसने मेरा सुख और चैन दोनों छीन लिया था। सुख मिले तो तू रख लेना, बाकी चैन तो दिलवा दे। 10 तोले की थी। बेबी अपनी शादी के लिए तुम मेरी माँ से मिलकर देखो ना। नहीं बेबी, अब तुम्हारे सिवाय मेरे मन में और कोई आ ही नहीं सकता। भाई बोल। गाली किसको बोलते हैं? गाली? हाँ। गाली मतलब अपशब्द का समूह जिसके उच्चारण मात्र से सामने वाले व्यक्ति का हृदय में शांति का अनुभव हो, उसे गाली कहते हैं। आस्था चैनल ज्वाइन करूंगा, कतई जहर खैर छोड़ो। मुझे छोड़ दो, मैंने क्या बिगाड़ा तुम्हारा? मुझे छोड़। आयो रे माँ। बेबी कोई ऐसा गाना बताओ ना जो मुझ पे सूट करता हो। तुम्ही मेरी जिंदगी खराब की। नहीं ये सुनो। इन्ना सोना क्यों रब ने बनाया, इन्ना सोना क्यों रब ने बनाया।